خدا ان کے عظیم اور پیارے نام میں آپ تمام ونک سول دیکھنے والوں کو مسیح میں سلام عرض کرتا ہوں. آپ کو مسیح میں ویلکم اور خوش آمدید کہتا ہوں. جتنے بھی آپ ونک سول پروگرام دیکھ رہے ہیں, خدا ان آپ کو برکت دے اور آج کا دن آپ کے لیے باعث برکت اور مسیح کے فضل کا دن ٹھہرے اور فضل پر فضل خدا آپ پر کرے. تو ناظرین, جس طرح کہ آپ دیکھتے ہیں ہر روز میرے ساتھ گیسٹ آتے ہیں اور آ کر اپنی باتوں کو شیئر کرتے ہیں, آج جو گیسٹ ہیں میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں ان کا تعلق مزدوری سے ہے, محنت اور مزدوری کرنے والے لوگ ہیں. اور آج جو میرا ٹاپک ہے وہ یہ ہے محنت میں عظمت. جو لوگ محنت کرتے ہیں وہ کسی بھی طرح سے ہو, ہمیں محنتی کے ہاتھ ہی اسے دولت مند بناتے ہیں. اور کچھ لوگ محض باتیں کرنے والے ہوتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو باتیں کرنے والے ہیں وہ صرف باتیں ہی کر سکتے ہیں, محنت نہیں کرتے. ہم کلام میں سے ایک ورس دیکھیں گے, خدا کے کلام میں امثال اس کا 14 باب اور اس کی 23 آیت میں لکھا ہے, ہر طرح کی محنت میں نفع ہے, ہر طرح کی محنت میں نفع ہے پر منہ کی باتوں میں محض متاجی ہے. میرے عزیزو, خدا کا بندہ جو بھی کام کرے ہر محنت کے اندر کیا ہے, نفع ہے. اور جو محض باتیں کرنے والا ہے وہ متاج ہی رہتا ہے. تو آج جو میرے گیسٹ ہیں یہ محنت کرتے ہیں بٹوں پر. پیارے بھائی منیر, ہم آپ کو خوش آمدید اور ویلکم کرتے ہیں. اور ہمارے لیے خوشی کی بات ہے کہ آج آپ ہمارے ساتھ وننگ سول میں ہیں. ہم آپ کو خوش آمدید اور ویلکم کرتے ہیں دل کی گہرائیوں سے. پریز دی لارڈ. اسی طرح ہمارے ساتھ جو نیکسٹ گیسٹ ہیں پیارے بھائی بوٹا مسیح, ان کا تعلق بھی مزدوری سے ہے. پیارے بھائی بوٹا, آپ کو بھی ویلکم, خوش آمدید کرتا ہوں. آپ گدا گاڑی چلاتے ہیں, سو ہمارے لیے آپ آنر کی بات ہے کہ آج ہمارے ساتھ ہیں آپ. خداوند آپ کو برکت دے. اسی طرح جو میرے نیکسٹ گیسٹ ہیں ان کا نام مقبول مسیح ہے. پیارے بھائی مقبول مسیح, آپ کو بھی ویلکم, خوش آمدید کرتا ہوں. اور مقبول مسیح جو ہیں پلمبر ہیں پیشے کے لحاظ سے, اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو محنت اور مزدوری کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پالتے ہیں. اور اسی طرح جو میرے نیکسٹ گیسٹ ہیں پیارے بھائی صابر مسیح, پیارے بھائی صابر مسیح آپ کو بھی ویلکم اور خوش آمدید کرتا ہوں, ویلکم کہتا ہوں. یہ موچیوں کا کام کرتے ہیں اور ہم اس بات کے لیے بھی خدا ان کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ یہ محنت اور مزدوری کرنے والے لوگ ہیں. تو آئیں ناظرین, ہم اپنے سروں کو جھکائیں گے, دعا کریں گے اور پھر مزید آپ سے گفتگو کریں گے, ان پیاروں سے بھی گفتگو کریں گے اور آپ برکت پائیں گے. آئیں اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا کریں. خدا باپ, خدا بیٹے, خدا روح القدس, میں تیرے باپ اور بیٹے روح کے نام میں تیرے پاس آتا ہوں. میں اپنے ان پیارے بھائیوں کو تیرے خون میں چھپاتا ہوں, ان کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں. تو خدا ان کو الفاظوں کی ترتیب دینا تاکہ جو بھی آج ونک سول میں ہم بات چیت کریں ان کی باتوں کے وسیلہ سے لوگ برکت پائیں. اور تیرا پاکرو خدا ان کا مددگار ہو, جتنے بھی پروگرام آج دیکھیں وہ برکت پر برکت پائیں, تاکہ آئندہ دنوں میں خدا جو لوگ صرف خدا فارغ بیٹھے ہوئے ہیں, محنت کرنے سے شرماتے ہیں, مزدوری کرنے سے شرماتے ہیں, خدا تو ان کو بھی توفیق دے. ایسے نوجوان بیٹوں کو بیٹیوں کو جو گھر بیٹھے رہتے ہیں, محنت نہیں کرتے, مزدوری نہیں کرتے, اور خدا میری دعا ہے وہ بھی آج سے ان کی باتوں کو سن کر کام کرنا شروع کریں. اور اسی طرح ان پیاروں کی فیملی میں پروموشنز آئیں مسیح کے نام میں. آمین. تھینک یو جیزس. آمین. تو میرے عزیزو, ہم دیکھتے ہیں کہ کلام میں لکھا ہے کہ جو ہر طرح کی محنت میں کیا ہے, نفع ہے پر منہ کی باتوں میں محض متاجی ہے. بہت سارے لوگ ہیں منہ سے تو بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں لیکن کام کرنے سے شرماتے ہیں. محنت میں عظمت ہے. تو پیارے بھائی منیر مسیح صاحب, آپ اینٹوں کا کام کرتے ہیں, بھٹوں پر کام کرتے ہیں, تو کب سے آپ نے یہ کام شروع کیا؟ جی پیو دادے تو ہوں جی, میرے نام پیو دادے سے. آپ کتنے سال کے تھے جب آپ نے یہ اینٹوں کا کام شروع کیا؟ میرا کوئی 10-11 سال کا ہوں. 10-11 سال سے آپ, 10-11 سال سے آپ یہی کام کر رہے ہیں. تو آپ کے والدین بھی یہی کام کرتے ہیں؟ یہی کام کرتے ہیں. تو آپ کے والدین نے کوشش نہیں کی کہ ہم آپ کو پڑھائیں, اسکول بھیجیں تاکہ آپ پڑھ لکھ کر کوئی اچھی جاب پر لگ جائیں؟ نہیں, ان کے پاس ایسے وسائل نہیں تھے. تو آج جب کہ آپ 10-11 سال سے یہ کام کر رہے ہیں, آپ کتنے سال ہو گئے ہیں تقریباً آپ کو؟
ਦੇਖ ਲਓ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਕੋਈ 50-55 ਸਾਲ ਹੋਣੀ ਹੈ ਜੀ ਅਜੇ ਕਿਤੇ ਮੈਂ ਇਹੋ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਭੀ ਵੀ ਆਪ ਇਹੀ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਤੋ ਆਪਕੇ ਬੱਚੇ ਕਿਆ ਕੰਮ ਕਰਤੇ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਕੁਝ ਤੇ ਬਥੇਰੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕੁਝ ਤਲੀਮ ਕੁਝ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਦਵਾਈ ਹੈ ਆਪਨੇ ਤਲੀਮ ਦਿਲਾਈ ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਜੀ ਕਿਤਨੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਆਪਨੇ ਤਲੀਮ ਦਿਲਵਾਈ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਹੈ ਉਸਕੋ 12 ਇੱਕ ਬੇਟੀ ਹੈ ਉਸਕੋ ਮੈਂ 14 ਕਰਾਈ ਹੈ ਇੱਕ ਬੇਟੀ ਉਹ 10ਵੀਂ ਜੀ ਪੜ੍ਹਦੀ ਪਈ ਹੈ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ ਆਪ ਹਮਾਰੇ ਹੀਰੋ ਹੈ ਆਜ ਕੇ ਕਿ ਆਪਨੇ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਕੋ ਸਟੱਡੀ ਕਰਾਇਆ ਵੋ 14ਵੀਂ ਕਲਾਸ ਪਾਸ ਕਰ ਗਿਆ ਦੂਸਰਾ 12ਵੀਂ ਔਰ ਫਿਰ ਹਮ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਇੱਕ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਰਹੀ ਹੈ ਤੋ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈ ਮਨੀਰ ਮਸੀਹ ਕਿ ਆਪਕੇ ਵਾਲਦੈਨ ਨੇ ਆਪਕੋ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਾ ਸਕੇ ਲੇਕਿਨ ਆਪਨੇ ਭੱਠੋਂ ਪਰ ਕਾਮ ਕਰਕੇ ਆਜ ਵੀ ਆਪ ਭੱਠੋਂ ਪਰ ਕਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਤੋ ਆਪਨੇ ਇਤਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀ ਰਾਤ ਦਿਨ ਕਿਉਂਕਿ ਫੀਸੇ ਦੇਣਾ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੋ ਆਪਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਤਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਇਨਕੀ ਫੀਸੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪ ਦਿਆ ਕਰਦੇ ਬਸ ਮੀਆਂ ਬੀਬੀ ਸ਼ਾਮ ਕੀ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ ਜੀ ਆਖਣਾ ਇੰਨਾ ਕਿ ਚਲੋ ਸਾਡੇ ਕੁਝ ਹੋਸ਼ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨਾ ਹਾਲਾਤ ਬਦਲ ਜਾਣ ਜੀ ਅਤੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਦੋਵਾਂ ਜੀਆਂ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਕਿਤੇ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ ਤੋ ਅਬ ਜੋ ਆਪਕਾ ਬੇਟਾ ਬੀ ਏ ਕਰ ਗਿਆ ਹੈ 14 ਜਮਾਤ ਪੜ੍ਹ ਗਿਆ ਹੈ ਵੋ ਕਿਆ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵੋ ਈਟਾਂ ਹੀ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ ਈਟੇ ਡਾਲ ਰਹੇ ਈਟਾਂ ਡਾਲ ਰਹੇ 14 ਕਰਕੇ ਵੀ ਜੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ 14 ਬੇਟੀ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ 12 ਕੀਤੀਆਂ ਬੇਟੇ ਨੇ ਅੱਛਾ ਜੀ 12 ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਬੇਟੇ ਨੇ ਯਾਨੀ ਐਫ ਏ ਉਸਨੇ ਕੀ ਹੈ ਜੀ ਤੋ ਅਬ ਵੋ ਜੋਬ ਨਹੀਂ ਉਸਨੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਆ ਨਾ ਕੋਈ ਕੋਈ ਜੋਬ ਨਹੀਂ ਅਪਲਾਈ ਕੀਆ ਤੋ ਅਬ ਵੋ 12 ਕਰਕੇ ਵੀ ਈਟੇ ਡਾਲ ਰਹੇ ਈਟੇ ਡਾਲ ਤੋ ਵੋ ਸ਼ਰਮਾਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨੇ 12 ਪੜ੍ਹਾ ਹੁਆ ਹੂੰ ਤੋ ਮੁਝੇ ਤੋ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਜੋਬ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਉਸਕੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਠੇਕੇਦਾਰ ਨੇ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਮੁਝੇ ਤੇ ਜਾਂ ਤੋ 12 ਕੀਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕੇ ਆਦਮੀ ਦੇ ਪਾਸ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਸੇ ਪੈਸੇ ਮੰਗਦਾ ਜੀ ਇੰਨੇ ਦੁਰਗਾ ਜੀ ਮੈਂ ਬੇਟਾ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਇੱਟਾਂ ਪਾ ਕੇ ਇਬਾਦਤ ਹੀ ਕਰਦਾ ਇੱਟਾਂ ਹੀ ਪਾਉਂਦਾ ਕੋਈ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਦਾ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਨਾ ਉਹ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਉਹ ਆਉਂਦੇ ਨਾ ਇੱਕ ਮਿਹਨਤ ਇੱਕ ਕਰਨੀ ਸ਼ੁਕਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੀ ਹਾਂਜੀ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਲਾਰਡ ਤੋ ਆਪਕੀ ਬੇਟੀ ਨੇ ਜਿਸਨੇ 14 ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਆ ਕਰਤੀ ਹੈ ਉਹ ਹੀ ਉਹਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਘਰ 'ਚ ਮਿਸ਼ਨ ਸਕੂਲ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਹੀ ਤਾਂ ਖਤਮ ਹੈ ਆਪਣੇ ਅਤੇ ਘਰ ਮੇਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਘਰ ਦਾ ਹੀ ਕਰਦੇ ਘਰ ਮੇਂ ਹੀ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਘਰ ਮੇਂ ਔਰ ਜੋ ਛੋਟਾ ਆਪ ਬਤਾ ਰਹੇ ਥੇ ਇੱਕ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਦਸਵੀਂ ਸਕੂਲ ਮੇਂ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸਕੂਲ ਮੇਂ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਤੋ ਪੜ੍ਹਦੇ ਪਏ ਨੇ ਜੀ ਤੋ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਆਪਕੋ ਬਰਕਤ ਦੇ ਤੋ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਯੇ ਦੇਖੇ ਕਿ ਬੱਚੇ ਭਾਈ ਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਸਟੱਡੀ ਕਰਾਇਆ ਔਰ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਕਿ ਉਨਕੇ ਪਾਸ ਕੋਈ ਸੋਰਸ ਨਹੀਂ ਔਰ ਜਿਸਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਆਜ ਵੀ ਇਨਕੇ ਬੱਚੇ ਸ਼ਰਮਾਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ 12 ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੀ ਵੋ ਬੱਚਾ ਕਿਆ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਈਂਟੇ ਡਾਲ ਰਿਹਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਕਾਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਾ ਤੋ ਮੈਂ ਅੱਜ ਆਪਕੋ ਯੇ ਬਤਾਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਮਿਹਨਤ ਮੇਂ ਅਜ਼ਮਤ ਹੈ ਔਰ ਕਲਾਮ ਮੇਂ ਵੀ ਲਿਖਾ ਹੈ ਜੋ ਐਤ ਮੈਨੇ ਲੀ ਹੈ ਆਜ ਖੁਦਾ ਕੇ ਕਲਾਮ ਮੇਂ ਪਰ ਮੂੰਹ ਕੀ ਬਾਤੋਂ ਸੇ ਮੈਜ਼ ਮਤਾਜੀ ਆਤੀ ਹੈ ਅਗਰ ਯੇ ਨੌਜਵਾਨ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈ ਮਨੀਰ ਮਸੀਹ ਕਾ ਨੌਜਵਾਨ ਸੋਚੇ ਕਿ ਮੈਨੇ 12 ਪੜ੍ਹ ਲਈ ਹੈ ਅਬ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਈਂਟੇ ਡਾਲੂੰ ਕਿਉਂ ਅਬ ਐਸਾ ਕਾਮ ਕਰੂੰ ਵੋ ਸ਼ਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਉਸਨੇ ਜੋ ਵੀ ਕਾਮ ਮਿਲਾ ਉਸਨੇ ਉਸੀ ਕੋ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕੀਆ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਯੇ ਬਤਾਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਅਗਰ ਆਪ ਵੀ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹੈ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਕੀਆ ਹੈ ਐਫ ਏ ਕੀਆ ਹੈ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕੀਆ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਆਪਕੋ ਜੋ ਵੀ ਕਾਮ ਮਿਲਤਾ ਹੈ ਆਪ ਜ਼ਰੂਰ ਉਸਕੋ ਕਰੇਂ ਤਾਂ ਕਿ ਖੁਦਾ ਆਪਕੋ ਬਰਕਤ ਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਹਨਤੀ ਕੇ ਹਾਥ ਹੀ ਉਸੇ ਕਿਆ ਕਰਤੇ ਹੈ ਦੌਲਤਮੰਦ ਬਣਾਤੇ ਹੈ ਔਰ ਯੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਹੈ ਕਿ ਖੁਦਾ ਆਪਕੇ ਬੇਟੇ ਕੋ ਅੱਛੀ ਜੋਬ ਦੇ ਅੱਛਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਬਰਕਤ ਦੇ ਔਰ ਹਮ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵੀ ਕਰੇਂਗੇ ਕਿ ਆਪਕੇ ਲੀਏ ਆਪਕੇ ਬੱਚੇ ਕੋ ਕਿਸੀ ਅੱਛੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰ ਹਮ ਐਡਜਸਟ ਕਰੇਂ ਆਪਕੇ ਬੱਚੇ ਕੋ ਤੋ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਣੀ ਟੀਮ ਸੇ ਵੀ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਆਪਕੇ ਬੱਚੇ ਕੇ ਲੀਏ ਹਮ ਜੋਬ ਕਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰੇਂ ਔਰ ਉਸਕੋ ਅੱਛੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰ ਲਗਾਏ ਅਗਰ ਬੇਟੀ ਕਾ ਵੀ ਹੋ ਤੋ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਉਸਕੇ ਲੀਏ ਕਰੂੰਗਾ ਔਰ ਖੁਦਾ ਕੇ ਫਜ਼ਲ ਸੇ ਆਪਕੇ ਬੱਚੇ ਆਪਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀ ਹੈ ਖੁਦਾ ਹੁੰਦਾ ਆਪਕੋ ਬਰਕਤ ਦੇ ਔਰ ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਹਮ ਦੇਖਤੇ ਹੈ ਕਿ ਆਜ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਭਾਈ ਹੈ ਬਹਿਨੇ ਹੈ ਵੋ ਕਿਆ ਕਰਤੇ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਅੱਛੀ ਉਨਕੇ ਬਾਪ ਦਾਦਾ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਤੇ ਤੋ ਵੋ ਵੀ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਵੀ ਸਾਥ ਉਸੀ ਕਾਮ ਪਰ ਲਗਾਇਆ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਯੇ ਬਤਾਨਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਅਗਰ ਆਪ ਗਰੀਬ ਵੀ ਹੈ ਜੋ ਵੀ ਆਪਕੇ ਪਾਸ ਥੋੜ੍ਹੇ ਵਸਾਇਲ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਣੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਸਟੱਡੀ ਕਰਾਏ ਏਕ ਦਿਨ ਜ਼ਰੂਰ ਯੇ ਇਲਮ ਐਸਾ ਹੈ ਜੋ ਕੋਈ ਵੀ ਭਾਈ ਇਸਮੇ ਸੇ ਬਾਂਟ ਨਹੀਂ ਸਕਤਾ ਜਦਾਦ ਤੋਂ ਬਾਂਟੀ ਜਾਤੀ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਇਲਮ ਇੱਕ ਐਸੀ ਜਦਾਦ ਹੈ ਜਿਸ ਕੋ ਕੋਈ ਭਾਈ ਸ਼ੇਅਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਤਾ ਤੋ ਇਸ ਲਈ ਆਪ ਜ਼ਰੂਰ ਇਲਮ ਹਾਸਿਲ ਕਰੇਂ ਇਲਮ ਹਾਸਿਲ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਦਿਨ ਔਰ ਰਾਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰੇਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜ੍ਹੇਂ ਔਰ ਤਲੀਮ ਇੱਕ ਦਿਨ ਜ਼ਰੂਰ ਆਪਕੋ
آپ کی تعلیم جو ہے اچھی جگہ پر آپ کو لے کر آئے گی اور خدا آپ کو برکت دے گا تاکہ آنے والی نسل آپ کی تبدیل ہو. اسی طرح ہمارے ساتھ پیارے بھائی صابر مسیح ہیں, موچیوں کا کام کرتے ہیں. پیارے بھائی صابر مسیح, آپ کے کتنے بچے ہیں؟ دو بیٹی ہیں. دو بیٹیاں ہیں. تو بھائی صابر, آپ کب سے موچیوں کا کام کر رہے ہیں؟ میں جی بچپن تو سیکھا سکھاؤں. بچپن سے سیکھا ہے. تو آپ کا کوئی ایسی جگہ پر اڈا ہے جہاں پر آپ بیٹھ کر یہ کام کرتے ہیں؟ نہیں, اڈا جتھے مرضی لا لیتا. تو آپ جب جاتے ہیں, ایک دن میں آپ کی دو بیٹیاں ہیں, گھر اپنا ہے آپ کا؟ نہیں جی, کرائے پہ. کرائے پہ گھر آپ کا ہے. تو آپ کتنے پیسے ایک دن میں کما لیتے ہیں؟ یہی کچھ 400-500 روپے. 400-500 روپے آپ کا بن جاتا ہے. تو آپ کی کوئی فکس دکان نہیں ہے, کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پر آپ اپنا اڈا لگائیں, بلکہ آپ جہاں آپ کا دل کرتا ہے وہیں آپ لگا لیتے ہیں. تو اگر آپ کو کوئی دکان مل جائے, کوئی جگہ مل جائے, تو وہ زیادہ پراپر نہیں ہوگا آپ کے لیے؟ ہاں جی, وہ بھی ہو جاتا ہے. تو آپ اس کے لیے کوشش کرتے ہیں؟ کوشش ہونی چاہیے, نہیں بس مزدوری تھوڑی بنتی. مزدوری تھوڑی بنتی ہے. تو اگر آپ کی کوئی مدد کرے, آپ کو کوئی دکان مل جائے, تو آپ کے خیال میں لوگ وہاں پر پراپر آپ کے پاس آئیں, جس طرح سبزی کی دکان ہوتی ہے. اگر آپ کی شوز کی کوئی ایسی شاپ آپ کو مل جائے, تو پھر آپ اچھے طریقے سے کام کر سکتے ہیں. ہاں جی, پھر آپ اچھے طریقے سے کام کر سکتے ہیں. تو یعنی 500 روپیہ, جس طرح کا فار ایگزامپل آپ 500 روپیہ کمایا, کسی دن اگر بارش ہو جاتی ہے تو پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ چھٹی ہو جاتی ہے. چھٹی ہو جاتی ہے. تو آپ گھر کا کرایہ کتنا کرایہ دیتے ہیں؟ 3000 روپیہ. 3000 روپیہ. 3000 روپیہ آپ کرایہ دیتے ہیں, دو آپ کے بچے ہیں. تو آپ کا گزارا کس طرح ہوتا ہے؟ بس جی, گزارا کر ہی رہے ہیں. گزارا کر رہے ہیں. پڑھا رہے ہیں. بچے بھی پڑھا رہے ہیں. کون کون سی ایج کے ہیں؟ ایک 9 سال کی بیٹی ہے جی, ایک 8 سال. ایک 9 سال کی ہے, ایک 8 سال کی ہے. دونوں اسکول جاتی ہیں؟ ہاں جی, دونوں ہی جاتی. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ دونوں بچوں کو بھی پڑھا رہے ہیں, اور خدا کے فضل سے آپ جو ہیں وہ یہ کام کر رہے ہیں کہ آپ ہمارے بچوں کے لیے سوچ رہے ہیں. تو آپ نے محنت کی, بچپن سے آپ موچیوں کا کام کر رہے ہیں, آپ شرماتے نہیں ہیں. نہیں, خداوند آپ کو برکت دے. کیونکہ روڈ پر بیٹھنا, آپ نے بتایا کہ کسی بھی جگہ پر بیٹھ جاتا ہوں. کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی کی دکان کے سامنے اڈا لگائیں تو لوگ, مشکل بھی ہوتی ہے. کیا آپ کو بھی مشکل آتی ہے؟ اٹھا دیتے ہیں جی, کہیں اٹھا دیتے ہیں. تو پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ پھر کسی اور دکان کے آگے لگا دیتے. پھر کسی اور دکان کے آگے. تو دکاندار بھی آپ سے کوئی پیسوں کی توقع کرتے ہیں کہ نہیں؟ نہیں. تو کچھ لوگ اچھے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ لگا لیں آپ. پریز دی لارڈ. خداوند آپ صبر, آپ کو برکت دے. آمین. اور خداوند آپ کو اپنا اڈا دے. اور میں اپنی ٹیم سے درخواست کروں گا کہ آپ کو خوبصورت ایک آپ کی ہیلپ بھی کریں, تاکہ آپ کو دکان دیں لے کر, جس میں آپ بیٹھ کر آپ وہاں پر کام کر سکیں. تو صابر بھائی, میں آپ سے مزید بھی بات کو جاری رکھوں گا. ہم ایک کال لیتے ہیں. کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہلو. ہلو, پاسٹر انور بات کر رہے ہیں؟ جی جی. ہاں جی, میں کراچی سے مریم بات کر رہی ہوں. مریم ملیم بات کر رہی ہیں. میں نے آپ سے یہ ریکویسٹ دینی تھی کہ 8 سال ہو گئے میری شادی کو نا, تو 2 دفعہ میرا واشن ہو چکا ہے. وہ بھی انکمپلیٹ بیبی بنتے ہیں, کمپلیٹ بیبی نہیں بنتے. تو میں نے آپ سے پری بھی کروانی تھی, پلس یہ کہ اپنی پرسنل ریکویسٹ بھی آپ کو دینی تھی. تو اپنی پرسنل پری بھی مجھے یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے. میں نے نمبر پہ میسج بھی کیا ہے جی. مریم ولیم, آپ کے لیے دعا کرتا ہوں. 8 سال ہو گئے آپ کی شادی کو. جی جی. تو 2 دفعہ ابارشن بھی ہو چکا ہے. چلیں, آنکھیں بند کریں بیٹا, میں دعا کرتا ہوں. تو آپ کہاں سے بول رہی ہیں؟ جی, آپ کہاں سے بول رہی ہیں؟ میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. کراچی سے بات کر رہی ہیں. آنکھیں بند کریں, ہم دعا کرتے ہیں مریم ولیم آپ کے لیے. جی جی. خدا باپ, خدا بیٹے, خدا روح القدس, دیکھ تیری بندی نے, خدا ہم تیرے خادم کو نہیں بلکہ تجھے کال کیا ہے. میں اپنے ان بھائیوں کے ساتھ مل کر خدا ہم پیاری بیٹی مریم ولیم کو تیرے لہو میں چھپاتا ہوں. ہر طرح کی بورشن کرانے والی اسپرٹ, باپ اور بیٹے روح کے نام میں مریم ولیم کو چھوڑ, ابھی اسی گھڑی جاتی رہے. میں خدا ہم اس کو برکت دیتا ہوں. آج کے بعد اسے پورے دنوں کا بیبی دینا, تاکہ یہ اپنے بیبی کو لا کر تیری گواہی دے اور تیرا پاکرو مریم بیٹی پر ٹھہر جائے, بھائی ولیم پر ٹھہر جائے,
ताकि इनको खुदावंद तू इब्राहिम इजाक यकूब की तरह बढ़ा और कसरत से ब्लेस कर, ताकि ये फिजिकल भी बढ़ें, स्पिरिचुअली तौर पर भी बढ़ें, और तेरा पाक रूह खुदावंद तेरी बंदी की हिफाजत करे आंदा, और तेरा रूह इस पर मेहरबान रहे, और खुदावंद भाई विलियम जो भी काम करते हैं उनके कारोबार में बिजनेस में भी बरकत देना। होली स्पिरिट तू बरकत दे मरियम को, इसी तरह जितनी भी बहनें टीवी देख रही हैं, मैं एक एक बहन के लिए दुआ करता हूँ जिनके पास बेबी नहीं है, उनको बेबी जैसी बरकत दे, जिनके खुदा बेबी खुदा देख पैदाइश से पहले ही मर जाते हैं, मैं उनके लिए ज़िंदगी वाले बेबी को क्लेम करता हूँ, ताकि हर तरह की बोर्शन कराने वाली स्पिरिट यीशु के नाम में जाती रहे, और खुदा ज़िंदगी को इन बदनों में रिलीज करता हूँ मसीह के नाम में। दोबारा से कंसेप्ट किया है, और फिर ना कुछ दरख्त ऊपर ना बहुत सारे छोटे बेबीज आए थे ना, छोटे छोटे बदरू हैं, जैसे बहुत ज्यादा मेल में भी है और फीमेल फेस में भी है ना, तो इस तरीके से ना कुछ औरतें भी हैं। मुझे यूं फील हो रहा था कि इस तरीके से ना बहुत सारी चीजें हैं जो शायद वो हमारे पीछे लगी हुई है, शैतान की कुछ चीजें ना, तो उनके लिए भी आप प्रे कीजिएगा ताकि ऐसा कोई शैतान बार ना करने पाए जिसकी वजह से नेक्स्ट टाइम कोई ऐसा प्रॉब्लम हो। तो मैं बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हूँ, मैं इसके लिए भी दुआ करता हूँ, और आज के बाद आप गवाही देंगी। खुदा बाप, हम इन सारी स्पिरिट को जो भी तेरी बंदी का पीछा करती है, हर तरह की ईवल स्पिरिट यीशु के नाम में, इस बेटी के पीछा करने वाली स्पिरिट्स यीशु के नाम में से छोड़ अभी इसी घड़ी जाती रहे, और हर तरह की कर्ज और लानत जो भी मरियम विलियम पर की गई हैं, मैं इनको बाप और बेटे रूह के नाम में हर तरह की लानती कर्सेस रिवर्स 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 इन जीसस नेम, यीशु के नाम में आज मैं इन्हें रिमूव करता हूँ, ताकि आज के बाद तेरा पाकरू इसको रोया में ख्वाब में कलाम करे, और मरियम तेरी गवाही दे मसीह के नाम में, आमीन। मरियम बेटा आप गवाही देंगी आज के बाद, आज के बाद आपने बस शुक्रगुजारी करनी है। प्रेज द लॉर्ड। नाजरीन, अभी हम मरियम विलियम से बात कर रहे थे कराची में। जितने भी आप नाजरीन टीवी देख रहे हैं, खुदावंद आपको बरकत दे, जो भी आपके दिल की मुराद है उसे पूरा करे, और कलाम में लिखा है खुदावंद में मसरूर रह तो मैं तेरे दिल की मुरादें पूरी करूँगा। तो आज जो हमारा टॉपिक है, मेहनत में अजमत है, हमें मेहनत करने से शर्माना नहीं चाहिए। देखें प्यारे भाई मनीर मसीह और साबर मसीह से अभी मैंने बात किया कि किस तरह ये लोग मेहनत करते हैं, और मेहनत करने से शर्माते नहीं हैं, और मेहनत करके अपने बच्चों का पेट पाल रहे हैं, ना सिर्फ पेट पाल रहे हैं बल्कि उनको स्टडी करा रहे हैं। और मैं बहुत सारे लोगों को देखता हूँ कि वो लोगों की तरफ हाथ फैलाते हैं, मेरे चीज़ों जो भी काम करे, खुदा के कलाम में लिखा है मेहनती का हाथ उसे दौलतमंद बनाता है। मेहनत करने से कभी भी हमने शर्माना नहीं है, बल्कि हमने क्या करना है, खुदा की शुक्रगुजारी करनी है, हर काम में मेहनत करनी है। तो नाजरीन आएं, हम एक खूबसूरत जबूर सुनते हैं और फिर उसके बाद आगे चलते हैं। आएं खूबसूरत जबूर सुनें और बरकत पाएं। मेरी मदद नू
मैं किसनू पुकारा, मदद
प्रेज़ द लॉर्ड नाज़रीन, अभी आपने ये खूबसूरत ज़बूर सुना है, आपने बरकत पाई है, खुदावंद आपको बरकत दे। तो लेते हैं शॉर्ट ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं विनिक सोल। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं विनिंग सोल। आज बातचीत हम कर रहे हैं हमारे मज़दूर भाइयों से, जो मेहनत और मजदूरी करके अपने बच्चों को स्टडी करा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं और मेहनत करने से शर्माते नहीं हैं। इनको मैं अप्रिशिएट करता हूं, और जितने भी फारग बैठे हुए मेरे बेटे और बेटियाँ हैं जो पढ़े लिखे हैं, उनको भी ये मैं इनक्रेज करना चाहता हूँ कि घर बैठने से ज़रूरी है कि जो भी आपको काम मिले आपको वो काम कर लेना चाहिए। इससे पहले कि आगे चलूं, मेरे पास एक नौजवान आया, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि वो पढ़ा लिखा हुआ था, और वो पढ़ा लिखा हुआ नौजवान था, एक दिन मेरे पास आया, कहने लगा जॉब नहीं मिल रही, आप दुआ करें। मैंने कहा बेटा तुझे जॉब मिल जाएगी, तू मेहनत करना शुरू कर। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि उस नौजवान ने ग्रेजुएशन किया हुआ था, और एक जगह पर वो उसी दिन जब मेरे से बात हुई, मैंने कहा जहाँ भी काम मिले तो वहाँ पर जाकर करना शुरू कर दे। एक दिन उसने क्या किया, वो जाकर एक जगह पर तिक्के बनाने वाले थे तो उनके पास गया, कहने लगा कि आप मुझे काम पर लगा सकते हो, मैं काम करना चाहता हूँ। उसने कहा कि तू क्या किया हुआ है, कहने लगा मैंने ग्रेजुएशन की हुई है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि उसने तिक्के बनाने का काम शुरू कर दिया। मुझे उसने उस रात फ़ोन किया, कहने लगा पारी साहब मैंने अब तिक्कों वाली दुकान पर काम शुरू कर दिया। मैंने कहा बेटा तूने बहुत अच्छा किया है। फिर उसके बाद क्या हुआ कि चंद दिन जब वो तिक्कों पर काम कर रहा था, एक जगह पर वैकेंसीज आई और कहने लगा कि यहाँ पर मैं अप्लाई करूँ। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ जब उसने अप्लाई किया, आज वो तिक्कों वालों से निकलकर एक, मैं बताना चाहता हूँ, पुलिस ऑफिसर बन चुका है। तो मैं आपको ये नौजवानों कहना चाहता हूँ कि आप देखें अब वो एक पुलिस ऑफिसर लगा है, ASI लगा है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप देखें, वो ये सोचता मैंने ग्रेजुएशन किया हुआ है मुझे तो घर बैठना चाहिए, एक साल तक वो ये काम करता रहा, लेकिन उसी दरमियान में खुदा ने उसके लिए दरवाज़ा खोला। कोई रिश्वत नहीं, कोई सिफारिश नहीं, खुदा उसे ऑफिसर खुदा ने उसको बना दिया। आज वो नौजवान काम कर रहा है, ड्यूटी कर रहा है। मैं सारा जलाल सारी इज्जत यीशु मसीह को देता हूँ। मेहनत में अजमत है, मेहनती के हाथ उसे दौलतमंद बनाते हैं। अगर आपके बाप ने मेहनत की है, एक दिन भी वेस्ट ना करें, जो भी आपको काम मिले ज़रूर करें, मत शर्माएं, जिसने की शर्म उसके फूटे करम। तो इसलिए हमें मेहनत करने से शर्माना नहीं है। जो नेक्स्ट हमारे मेहमान हैं प्यारे भाई मकबूल, तो ये प्लम्बरी का काम करते हैं, हम इनसे पूछते हैं कि इनके कितने बच्चे हैं और कब से ये प्लम्बरी का काम कर रहे हैं। मकबूल भाई आपके कितने बच्चे हैं? 6 बच्चियाँ ने। 6 बच्चियाँ आपकी? 1 बेटा है। 1 बेटा है। तो मकबूल भाई आपके कोई बच्चा पढ़ता भी है? छोटा बच्चा वो पढ़ते, सारे आल 2 पढ़ने, सारे बच्चे पढ़ने, सारे बच्चे पढ़ते हैं, सारे के सारे आपके बच्चे पढ़ते हैं। प्रेज द लॉर्ड, मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ कि खुदावंद आपको बरकत दे, उम्र की दराजी दे। तो मकबूल भाई आप कब से प्लम्बरी का काम कर रहे हैं? 7 साल हो गए। 6-7 साल। उससे पहले आप क्या करते थे? पहले हुई पट्ठे का काम, मेहनत मजदूरी जो लगना कर को लगना।
जो भी काम मिलता था आप कर लेते थे, आज आपके सारे बच्चे भी पढ़ रहे हैं, और आप किस तरह कितने आप पैसे एक दिन में कमा लेते हैं? ये काम बहुत लग जाते थे, 700-800 रुपया, नहीं तो 500-800 रुपया लग जाते, मिल जाता है। तो कई दफ़ा पैसे नहीं भी मिलते, दिहाड़ी नहीं लगती, तो फिर आप क्या करते हैं? फिर वो देता है, फिर वो देता है। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। तो आप 6-7 साल से ये काम कर रहे हैं, उससे पहले भट्टों पर आप काम करते थे, आपने भट्टों का काम छोड़ के आप इस तरफ किस तरह आ गए फिर? बस आप देखो देखी हो जोड़ी कि भी आहिस्ता आहिस्ता हमने भट्टों पे नहीं रहना, अब हमने और कोई काम करना है जी। तो मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ मकबूल भाई, खुदावंद आपको बरकत दे। तो मकबूल भाई, आप जो बहन भाई काम नहीं करते, उनको क्या कहेंगे? उन लोगों को बहुत सारे शर्माते हैं जी मजदूरी करने से, तो फिर जी किसे अगे झोली फलानी, किसे अगे झोली फलानी, तो किसी ने अगे झोली फलान नालों बेहतर है कि बंदा खुद मेहनत करे। हाँ जी, प्रेज द लॉर्ड। तो ये नाजरीन देखें कि मकबूल भाई हैं जिनके 6 बच्चे हैं और 6 के 6 ही पढ़ते हैं, और आप देखिए ये भी भट्टों पर काम करते थे, इन्होंने भट्टों को खैर बात कह के उस काम को इन्होंने प्लम्बरी का काम शुरू किया, आज खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। तो कौन कौन सी क्लास में आपके बच्चे पढ़ते हैं? एक बच्ची 10 करके टीचर लगी, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। ते एक बच्ची जी 11वीं जी पेपर दे के 12वीं पढ़ गई पी, प्रेज द लॉर्ड। ते दूजे जेडे ने कोई 8वीं च, कोई 5वीं च, कोई 6वीं च, ते छोटा बच्चा जेड़ा दूसरी च। आमीन, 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 प्रेज द लॉर्ड। देखें ये हैं वालदैन जो अपनी पुरानी फील्ड से निकले और इन्होंने कोशिश की कि मेरा बेटा मेरी बेटी वो भट्टों पर काम करने वाली ना बने। मैं इन लोगों को सलूट करता हूँ, अप्रिशिएट करता हूँ कि ये हमारी कौम के वो स्टार हैं जिन्होंने मेहनत और मजदूरी करके अपने बच्चों को पढ़ाया है। और जितने भी वालदैन आज मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं जो अपने बच्चों को स्टडी नहीं करा रहे, मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि आप भूखे रहकर आप मेहनत करके अपने बच्चों को ज़रूर पढ़ाएं। ये ज़रूरी नहीं है कि बहुत सारे हमारे बहन भाई हैं जो खाक रूप का काम करते हैं, सफाई का काम करते हैं। तो मैं आज उन सफाई करने वाली बहनों से, भाइयों से भी ये अपील करता हूँ, दरख्वास्त करता हूँ हाथ बांध कर कि मेरी बहनों, मेरे भाइयों, हमारे खाते में यही काम नहीं लिखा हुआ कि हमने सफाइयाँ ही करनी है, या हमने भट्टों पर काम करना है, या हमने और छोटे छोटे काम करने हैं। आप अपने बच्चों को स्टडी कराएं और उनको एजुकेट करें ताकि एक दिन उनकी स्टडी आपके लिए भी बायस बरकत होगी और आने वाली हमारी नस्लें भी तब्दील होंगी। और मैं अभी हम देखते हैं कि प्यारे भाई से मैं बात कर रहा था, तो आपके वालदैन आपने बताया कि गोबर जी गोबर फेंकते थे और फिर वो जाकर 2 मन दाने या 3 मन या 6 मन दाने मिलते थे, उस पर गुजारा करते थे। आज आप देखें कि आपने मेहनत की, मजदूरी की, बच्चों को पढ़ाया, फिर आपने अपनी नई जनरेशन को तब्दील कर दिया। प्रेज द लॉर्ड, खुदावंद आपको बरकत दे। इसी तरह नाजरीन हम एक कॉल लेते हैं, कॉलर हमारे साथ हैं, फिर हम मजीद गेस्ट से बात करते हैं। हेलो, हेलो जी, जी मेरी बहन पास्टर अनवर फजल बोल रहा हूँ, आप कहाँ से बोल रही हैं? थैंक यू पास्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमारी कॉल उठाई है। मैं शहनाज हूँ रावलपिंडी से, मैं कायद आजम हॉस्पिटल में मैं काम करती हूँ। जी शहनाज बहन, आपको वेलकम। पास्टर साहब, मेरी आजकल ये बड़ी परेशानी मुझे चल रही है, मेरा ना ब्रेस्ट कैंसर मेरा डायग्नोज हो गया। तो हम दुआ करते हैं मेरी बहन, खुदावंद आपको इस सारी प्रॉब्लम से रहाई दे, तो खुदावंद का पाक रू आपकी इस सारी बीमारी को रिमूव करे। आंखें तो बंद जी, और आप क्या कहना चाहती हैं? स्टार्ट हुई है जी मेरी कीमोथेरेपी मेरी उन्होंने स्टार्ट कर दिया और ऑपरेशन का भी कह रहे हैं कि रिमूव कर दिया जाएगा। हम दुआ करते हैं कि आपका ब्रेस्ट जो है रिमूव ना हो, खुदा का पाकरू आपको सलामती तंदुरुस्ती दे, और ये आपकी जो कीमो का प्रोसेस है खुदा इसमें भी खुदा का पाकरू काम करे और खुदा का रूल कुदस आपको ताकत और कुव्वत दे। मैं दुआ करता हूँ, आंखें बंद करें। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूल कुदस, मैं तेरे इन प्यारों के साथ, अपने भाइयों के साथ मिलकर तेरी बहन शनाज को जो कैद आजम हॉस्पिटल में रावलपिंडी में काम करती है, और खुदा देख
तेरे बाप और बेटे रूह के नाम में ब्रेस्ट कैंसर यीशु के नाम में मैं तुझे हुक्म देता हूँ, शनाज बेटी को छोड़ अभी इसी घड़ी जाता रहे, ताकि मसीह के नाम में ब्रेस्ट के अंदर से कैंसर यीशु के नाम में रिमूव हो। इसी तरह दुआ करता हूँ जितनी भी बहनों के ब्रेस्ट कैंसर है इस वक्त टीवी देख रही हैं, मैं उन सारी बहनों के लिए भी दरख्वास्त करता हूँ, तेरा पाकरू जिन बहनों के ब्रेस्ट के अंदर गिल्टियाँ हैं, ट्यूमर हैं या कैंसर हैं, मसीह के नाम में रिमूव हो अभी इसी घड़ी। और खुदा देख तेरा पाकरूल कुदस इसकी सारी खुदा प्रोसेस में, जब इसको कीमो लग रही है कीमो में भी तेरा पाकरू से कुवत और ताकत दे बदनी तौर पर, और मसीह के नाम में खुदा दिनों का काम तू सेकंडों में जुर्मे लेकर आना, ताकि डॉक्टर ने कहा इसकी ब्रेस्ट रिमूव करनी पड़ेगी, ये ब्रेस्ट रिमूव ना होने पाए बल्कि तेरा पाकरू इसको नॉर्मल रखे, ताकि तेरी बंदी तेरी गवाही दे। मैं बहन शनाज के शोहर बच्चों के लिए खानदान के लिए बरकत चाहता हूँ, और मेरी दुआ है कि तेरा रूल कुदस इसकी सारी पेन को दर्द को गम को खुशी और शादमानी में बदल दे, क्योंकि तेरे कलाम में लिखा है जब तू सलाम में से गुजरेगा तो मैं तेरे साथ हूँगा, जब तू नदियों को बूर करेगा तो ये तुझे ना डुबोएंगी, जब तू आग पर चलेगा तो तुझे आँच ना लगेगी। तो देख खुदा इस कलाम की वर्ष के मुताबिक इस बेटी की हिफाजत करना और इसको रिलीज करना मसीह के नाम में, आमीन। थैंक यू जीसस, आमीन। गॉड ब्लेस यू मेरी बहन शनाज, हम आपको दुआ में भी याद रखेंगे और आप गवाही देंगी। जी जी, तो पास्टर साहब हम आपके उधर प्रोग्राम में भी गए थे स्टेडियम में, लेकिन उधर फिर प्रेयर का टाइम नहीं मिल सका ना क्योंकि रश बहुत था। जी मेरी बहन, तो आज के बाद आप गवाही देंगी, आपने बस शुक्रगुजारी करनी है। जी जी पास्टर साहब, जी गॉड ब्लेस यू, बाय। प्रेज द लॉर्ड। अभी हम बात कर रहे थे प्यारी बहन शनाज से, जो कैद आजम हॉस्पिटल रावलपिंडी में काम करती है, और सब भाइयों से बहनों से भी दरख्वास्त करूंगा कि आप इस बहन को दुआ में भी याद रखें, और जितने भी नाजरीन हमें कॉल करते हैं उनके लिए हम दुआ भी करते हैं, और मेरी दुआ खुदा उन्हें बरकत दे। इसी तरह जो मेरे नेक्स्ट गेस्ट हैं वो मैं आपको बताना चाहता हूँ, गधा रेडी चलाते हैं, और गधा रेडी चला कर हम देखते हैं कि वो अपने बच्चों का पेट पालते हैं। प्यारे बूटा भाई, आप गधा रेडी चलाते हैं, तो आपने कब से ये गधा रेडी चलाना शुरू की? 2007 दे वेच रेडी बनाई मैं। 2007 से आपने रेडी बनाई, उससे पहले आप क्या करते? उससे पहले मैं फैक्ट्री में काम करता था। फैक्ट्री में काम करते थे, तो फैक्ट्री आपने क्यों छोड़ दी? फैक्ट्री बंद हो गई थी सर। फैक्ट्री बंद हो गई, फिर आपने कोई जॉब ढूंढी? जॉब मैं ना ये फैक्ट्री जड़ी ना मैं बंद होने के चक्करों में फेरन रही थी जी, तो मैं छोड़ दी थी। फिर आपने रेडी? हाँ, मैं रेडी एक बना ली। तो आप गधा रेडी चला कर कितने पैसे आप एक दिन में कमा लेते हैं? सर जी यही कोई पहला तो मेहनत ही घट होंगी सी जी, तो 400-500 दिहाड़ी का बनाई दी दिहाड़ी कच्चा 400-500 बन जाता। हाँ जी। तो आप गधा रेडी लेके कहाँ कहाँ जाते हैं? क्या कहाँ दुकानें कोई लगी होती है? हाँ, कैसे लगाई होती है? दुकान पे लगी होती है। तो किस किस दुकान पे क्या सारा सरिया दिन आप करते हैं? सरिया दा काम होता है, सीमेंट दा, बजरी दा, रेत दा जी, ते वो ही अपना फिर सारा दिन। हाँ, आप वही काम करते हैं जी। तो आप 400-500 रुपया सारा दिन में कमाते हैं जी, तो आपको गधे का भी चारा खरीदना पड़ता है और फिर आपने घर का भी चलाना होता है, तो आपके घर में इतने पैसों से आपका गुजारा हो जाता है? हुण ते खुदा दा शुक्र है जी, हुण वाह वाह पैसे बन जांदे ने, हुण ते 800-900 रुपया बन जांदा। 800-900 बन जांदा? हां जी, कोई 200 रुपया खोते नु खवा छड़ीदा जी, उस तो बाद बच जांदे ने जड़े कुछ पैसे बच जाते हैं। हां जी। तो आपके कितने बच्चे हैं? मेरे बच्चे जी 5 ने। 5 बच्चे हैं जी। तो आप? 2 बच्चियां ने जी, ते 3 बेटे। 3 बेटे ने? हां जी। 2 बेटियां? 2 बेटे। तो क्या करते हैं आपके बच्चे? बच्चे जी हुण ते शादीशुदा हो गए ने। अच्छा, पहला उन्होंने पढ़ाया पढ़ाया थोड़ा थोड़ा पढ़े ने जी, एक बेटी जड़ी वो 10 कीतियां ने जी, ते ओ सिलाई दा काम करदी हूं। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। तो अब आपके बच्चों की शादियां भी हो गई हैं कुछ बच्चों की? हां जी। तो आप फिर भी मेहनत से शर्माते नहीं? नहीं जी, आप मेहनत खुद करते हैं। हां बिल्कुल जी, कर दी। तो क्योंकि बड़ा मजदूरी का काम होता है सरिया उठाना फिर रखना उतारना, तो आपको कई दफा लोगों की बातें भी सुनना पड़ती होती होंगी? कोई कर भी देंदे ने कोई गलबात कर भी देते। हाँ जी। तो फिर आप बर्दाश्त करते? बिल्कुल जी। प्रेज द लॉर्ड। तो मैं जितने भी नाजरीन देख रहे हैं मैं उनको ये कहना चाहता हूँ देखें कि प्यारे भाई बूटा मसीह गधा रेड़ी चलाते हैं, गधा रेड़ी चला कर भी अपने बच्चों को इन्होंने पढ़ाया भी, उनकी शादियाँ भी की,
तो मेहनती का हाथ उसे क्या करता है, दौलतमंद बनाता है। मेहनत करने से हमें शर्माना नहीं है, हम मेहनत करेंगे तो खुदा हमें आगे बरकत देगा। कई दफ़ा हम मेहनत करने से शर्माते हैं और आगे भी नहीं बढ़ पाते। ब्रदर बूटा, आप मेरे भाइयों को बहनों को जो टीवी देख रहे हैं, हाँ जी, आप उनको क्या मैसेज देंगे? मैसेज उन्होंने देने जी, अपना काम करन नीयत नाल करना चाहिए जी, ये खुदा की बरकत होंगी है, तो काम तो शर्माना नहीं चाहिए, काम तो नहीं शर्माना चाहिए, कोई भी काम पता करे काम करना चाहिए, बस काम करना चाहिए। प्रेज द लॉर्ड। तो ब्रदर आप क्या मैसेज देंगे जो टीवी पर लोग देख रहे हैं? प्यारे भाई मुनीर मसीह, आपका तजर्बा है, इतने सालों से आप मेहनत कर रहे हैं, बच्चों को आपने पढ़ाया है, जो टीवी देख रहे हैं, जो बहन भाई बच्चों को पढ़ाते नहीं हैं या बच्चे काम नहीं करते, उनको आप क्या कहेंगे? मैं तो जी उनको जिसे जावा तो मैं तो इन्होंने सब तो ज़्यादा एक तो काम करो, सुबह उठो, हाथ मुँह धोवो, नमाज पढ़ो, तो अपने आप काम से जाओ जी। काम करना एक सब तो बड़ा खुदावंद का शुक्र है जी। यीशु मसीह को भी हमने देखने, अगर बाइबल में देखें तो यीशु मसीह ने भी काम किया, कलाम में लिखा 6 दिन उसने काम किया और 7वें दिन उसने आराम किया। इसका मतलब था कि वो भी उसने भी काम किया। काम किया, अगर काम किया तो आज हम देखते हैं दुनिया बनी, दुनिया बनी। तो मकसद यह है कि खुदा ने अगर काम किया तो हमें भी काम करना चाहिए जी। तो आपका बड़ा अच्छा है कि उन्हें काम करना चाहिए, सुबह उठकर दुआ करनी चाहिए, फिर और काम करना चाहिए। तो और कोई दिल की बात आप कहना चाहते हैं? दिल की बात यही है, लोगों को चंगा होना चाहिए, बुरे काम तो बचन, बुरे काम तो बचन। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। मकबूल भाई, आप क्या लोगों को कोई बात कहना चाहते हैं जो टीवी देख रहे हैं? मैं जी लोगों को यही बताता चाहना भी अपने बच्चों को सुबह उठाओ जी, उन्होंने को बाइबल पढ़न जी, नमाज करन, फिर अपना जिधर जिधर जाना कर। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। बड़ा खूबसूरत आपने कहा कि सुबह उठें, बाइबल पढ़ें, फिर उसके बाद दूसरे काम करें। और कोई बात आप कहना चाहें? खुदावंद का शुक्र है, बच्चे सारे पढ़ते हैं, सुबह उठते हैं, मुँह हाथ धोते हैं, बाइबल पढ़ते हैं, नमाज करते हैं, फिर अपना तैयारी स्कूल की कर देंगे घर बाद। आमीन, आमीन। खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे मकबूल भाई, और आपके प्लम्बर के बिजनेस में भी बरकत दे, खुदा आपको कामयाब करे। इसी तरह प्यारे भाई साबर, आप कोई हमारे भाइयों को बहनों को कोई मैसेज देना चाहते हैं? मैसेज यही देना भाई जन, अपना कारोबार करन, नमाज करन, दुआ करन खुदा अगे जी, वी असी इन्ने च भी बरकत पा देना, इन्ने च भी खुदा बरकत पा सकता है। प्रेज द लॉर्ड। और नाज़रीन, मैं आपको स्पेशली ये कहना चाहता हूँ कि जिस तरह आज मेरे ये भाई मेरे साथ बैठे हैं, जिनके साथ मैं बातचीत कर रहा हूँ, कलाम में लिखा है जो दूसरों को शराब करता है खुदा उसे शराब करता है। अगर आपके करीब आप मेरे मसीह भाई हैं, बहन हैं, खुदा ने आपको बरकत दी है, तो याद रखें कि अगर कोई हमारा भाई गरीब है या उसको किसी भी तरह की मदद की ज़रूरत है, तो मेरे जीजो मैं देखता हूँ हकीके करते हैं, लाखों रुपए हकीकों पर लगा देते हैं, शादियों पर लगा देते हैं, और साथ हमारा कोई भाई गरीब होता है तो हम उसकी हेल्प नहीं करते। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर जिस तरह मैं अभी साबर भाई से बात कर रहा था कि आप देखें, ये जूतियों का काम करते हैं, शूज़, मोचियों का काम, हम कई दफ़ा शर्माते हैं, बड़ा मुश्किल होता है किसी की दुकान के सामने जाकर अड्डा लगाना। अगर इनको दुकान मिल जाती है तो ये अपना काम अच्छे तरीके से कर सकते हैं, हो सकता है साथ थोड़ी शूज़ भी वहाँ पर रख लें, साथ ये मोचियों का भी काम करते जाएं, तो इनकी फैमिली अच्छे तौर पर परवरिश पा सकती है। इसी तरह मेरे भाई हैं, दूसरे हैं, उन्होंने अपनी बात बताई, तो अगर हम एक दूसरे को शराब करना शुरू करेंगे तो खुदा हमें शराब करना शुरू कर देगा। अगर हमारे कुछ पैसों से किसी भाई की हम जॉब नहीं उसको मिल रही, या उसको कुछ मजदूरी आती है, कोई हुनर आता है, हम उसको छोटा सा हुनर उसके लिए मददगार साबित हो सकते हैं, वो पैसे जो हमने हकीके पर लगाने हैं, वही अगर हम अपने भाई को या अपने अजीज को दे देते हैं जिससे उसका रोज़गार चल जाता है, तो मेरी चीज़ों हम एक फैमिली को डेवलप कर लेते हैं। तो मेरी दरख्वास्त है जितने भी भट्टों पर काम करने वाले हैं उनके लिए दुआ भी करें, और जितने भी खुदा ने जिनको बरकत दी है, अगर आप एक फैमिली को भी स्पॉन्सर करते हैं या एक फैमिली को भट्टे से निकाल लेते हैं या किसी ऐसी जगह पर जहाँ वो लो जगह पर काम कर रहा है मेरे जीजो, तो आप उसको उठाकर
मेरे अजीजो और ज़्यादा बरकत पा सकते हैं। जब हम दूसरों के लिए सोचते हैं, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, बहुत सारी बातें मैं टीवी पे नहीं दिखाता जो काम मैं करता हूँ। मैं अक्सर, मेरी टीम कहती है कि ये टीवी पे दिखाना चाहिए, लेकिन मेरा ये होता है कि इसका अजर मैंने खुदा से लेना है। दुनिया से ना तवक्को करें, क्योंकि दुनिया आपके काम का अजर नहीं दे सकती। कलाम लिखा हर एक के काम के मुआफिक देने को अजर मेरे पास है। जो हम दुनिया में करते हैं, खुदा दुनिया में ही उसका अजर हमें दे देता है। जब मैं दूसरों के लिए सोचता हूँ, खुदा मेरे लिए सोचता है, और इसीलिए आज देखते हैं खुदा मुझसे प्यार करता है। तो मेरे चीज़ों, आए अपनी कौम के बेटे और बेटियों के लिए सोचना शुरू करें। अगर खुदा ने जिनको वसाइल दिए हैं, दूसरों के लिए बरकत बने। और खुदा के कलाम में से जो मैंने वर्स पढ़ी थी, मैं एक बार फिर उसको पढ़ना चाहता हूँ। जो दौलत बदालत से हासिल की जाएगी कम हो जाएगी, लेकिन मेहनत से जमा करने वाले की दौलत बढ़ती रहेगी। जब हम मेहनत करके दौलत कमाते हैं, खुदा उसको क्या करता रहता है, मल्टीप्लाई करता है। तो आए आज के बाद मेहनत करना शुरू करें। मेहनत में अजमत है, मेहनत से मत शर्माएं, फिर आप यकीनन एक दिन कामयाब होंगे, खुदा आपको बरकत देगा। आए अपने सरों को झुकाएं। हम इन प्यारों के लिए भी दुआ करेंगे जिनके पास जॉब नहीं है, घर नहीं है, आप बीमार हैं, बीमारी पर हाथ रखें, जॉब नहीं है या आपके पास बिजनेस नहीं है, आप अपने दिल पर हाथ रखें। अगर बच्चा बीमार है, माँ है, आप बच्चे पर हाथ रख सकते हैं। कोई जीज है, वो चल नहीं सकता, आप अपनी टांगों पर हाथ रख सकते हैं। कैंसर है, आपको बहन है, भाई है, आप अपने कैंसर की जगह पर हाथ रखें। जो भी आपकी प्रॉब्लम है, आपको बहुत सारी बीमारियां हैं, सर पर हाथ रख सकते हैं। अगर कोई जेल के अंदर है, आप उसके लिए दोनों हाथ उठा सकते हैं। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुदस, मैं तेरे बाप और बेटे रूह के नाम में तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। मैं अपने प्यारे इन भाइयों के लिए, इनकी बीवियों के लिए, इनके बच्चों के लिए, इनके बिजनेस के लिए तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ। मैं खुदा प्यारे भाई मनीर मसीह के लिए, इनकी फैमिली के लिए, इनके बच्चों के लिए बरकत चाहता हूँ। देख खुदा तेरे बंदा ने भट्टों पर आज भी काम कर रहा है और अपने बच्चों को स्टडी कराया है। मैं इनके बच्चों के लिए दुआ करता हूँ ताकि तेरा पाकरू उन्हें खुदा अच्छी जॉब फ्राहम करे, ताकि वो पढ़े लिखे हैं, तेरा रूल कुदस उनके फ्यूचर में इन्हें स्टार बनाकर इस्तेमाल करे। इसी तरह खुदा मैं भाई बूटा के लिए दुआ करता हूँ। खुदा तेरी मिन्नत करता हूँ भाई बूटा के लिए, जब ये गदा रेड़ी चलाता है, मैं इसके गदा रेड़ी के बिजनेस के लिए बरकत चाहता हूँ। तू इसके गदा रेड़ी के काम में इसे बरकत दे, ताकि तेरा पाकरू इसको गदा रेड़ी की बदौलत बरकत पर बरकत दे। इसी तरह दुआ करता हूँ खुदा आने वाले दिन इनके लिए बरकत के, तेरे फजल के दिनों, ताकि ये भाई अपने बच्चों के बच्चे देखे और खुदा तेरा रूह इसके बिजनेस को मल्टीप्लाई करे। इसी तरह दुआ करता हूँ प्यारे भाई साबर के लिए। खुदा प्यारा भाई साबर, खुदा देख मोचियों का काम करता है, इसकी बेटियों के लिए दुआ करता हूँ, पढ़ लिख कर खूब कामयाब हो। बीवी के लिए, खानदान के लिए बरकत चाहता हूँ, और मेरी दुआ है कि खुदा इसको अपनी दुकान जैसी बरकत दे, ताकि इसको अपनी दुकान मिले और ये तेरी गवाही दे। इसी तरह दुआ करता हूँ प्यारे भाई मकबूल के लिए। खुदा मेरे तेरा पाकरू इस पर ठहर जाए, जब ये प्लम्बर का काम करता है, तो इसके प्लम्बर के बिजनेस को बरकत दें, ताकि मसीह के नाम में खुदा देख ये भी अपने बच्चों के बच्चे देखें और खुदा उम्र भर भलाई देखे, और तेरा पाकरू इन भाइयों के घरों पर ठहरा रहे। और मेरी दुआ है जितने भी बेरोजगार हैं, जिन्होंने अपने दिल पर हाथ रखे हैं, इनके दिल की मुरादों को पूरा करना। बेरोजगारी यीशु के नाम में ये छोड़ और जाती रहे। जिनके पास जॉब नहीं, खुदा जॉब के बंद दरवाजों को खोलता हूँ, ताकि बाप और बेटे रूह के नाम में इनको जॉब्स मिले। जिनके पास बिजनेस नहीं है, इनको बिजनेस जैसी बरकत दे, ताकि तेरा पाकरू इन्हें बिजनेस दे और ये तेरी गवाही दें। इसी तरह दुआ करता हूँ तेरा पाकरू खुदा देख जो बीमार हैं, हर तरह की बीमारी, कैंसर, टीबी, दमा, हार्ट की खराबी, स्टमक की खराबी, हर तरह की किडनी की खराबी, तेरे बाप और बेटे रूह के नाम में अभी इसी घड़ी जाती रहे। और जो चल नहीं सकते, बंद टांगों यीशु के नाम में खुल जाओ। अभी इसी घड़ी इनकी टांगों को खोलता हूँ, बंद टांगों यीशु के नाम में खुल जाओ, भांजपन यीशु के नाम में जाता रहे, ताकि जिन जो भांज हैं, जिनके पास औलाद नहीं, इनको औलाद वाली बना, ताकि खुदा इनके बेटे और बेटियां पैदा हों। शुगर, ब्लड प्रेशर यीशु के नाम में जाता रहे,
ताकि शुगर नॉर्मल काम करे, ब्लड प्रेशर यीशु के नाम में जाता रहे। और खुदा इसी तरह दुआ करता हूँ जिनका पीछा बदरूहें करती हैं, हर एक बदरू यीशु के नाम में इनके बदनों को छोड़ अभी इसी घड़ी जाती रहे। अगर किसी ने इनको जादू टुणे तवीज़ किए हैं, मैं हर तरह के जादू टुणे तवीज़ों के असर को भी बाप बेटे रूह के नाम में हुक्म देता हूँ, इनके बदनों से, इनके घरों से अबलीस अभी इसी घड़ी निकल जा, अभी इसी घड़ी जाता रहे। बदरू हो, यीशु के नाम में इनके घरों को छोड़ो, इनके बदनों को छोड़ो, यीशु के नाम में जाती रहो। हर एक बदरू गिरफ्तार यीशु के नाम में आजाद हो अभी इसी घड़ी। होली स्पिरिट टच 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 इन जीसस नेम। पाकरू एक एक को छू ले और इन्हें सलामती बख्श। और रूह कुदस जो इनका पीछा करते हैं, तू उनका पीछा कर। इसी तरह मैं दुआ करता हूँ जितने भी आइजक टीवी के पार्टनर हैं जो अपनी दाई की हदीये आइजक टीवी को देते हैं, तो आसमान के दरवाजों को खोलकर, जमीन के सोतों को खोलकर इन्हें बरकत पर बरकत दे। आइजक टीवी की तमाम टीम के लिए, अटर्नल लाइफ टेलीविजन के लिए और अटर्नल लाइफ मिनिस्ट्री के लिए तेरी बरकत की दुआ करता हूँ, तेरी फेवर इन सारी खुदा प्रोजेक्ट पर मल्टीप्लाई होती जाए। और आज के विनिंग सोल का सारा ऑनर सारी इज्जत तेरे बेटे यीशु को मिले। और जो भी बच्चे खुदा आवारा फिरते हैं, खुदा काम नहीं करते, आज के बाद इनके बंद जेन को खोल दे ताकि ये काम करना शुरू करें और अपनी माँ और बाप के लिए खुशी और बरकत का वसीला बने, मसीह के नाम में आमीन। खुदा उनकी सिखाई दुआ में शरीक होंगे। ऐ हमारे बाप जो जसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ़ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज माफ़ कर। आजमाइश में ना ला बल्कि बराई समझा, कि बादशाह कुदरत चलाल हमेशा तेरा रहे, आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, रूह कुदस की रफाकत और शराकत हम सबों के साथ और खुदा इन सब प्यारों के साथ जो टीवी देख रहे हैं, अब से हमेशा तक तेरा रूह कुदस इन पर मेहरबान रहे और तेरा रूह कुदस हमेशा इनको बरकत दे, आमीन। बाप बेटे रूह के नाम में आमीन। थैंक यू जीसस, आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। नाज़रीन, जो कुछ हमने ज़मीन पर बांधा है खुदा ने आसमान पर बांध दिया है। और आज के बाद जितने भी आप नौजवान आवारा फिरते हैं, काम नहीं करते, माँ बाप आपसे तंग हैं, मैं आपको कहना चाहता हूँ मेहनत करें। चाहे आपको दिहाड़ी करनी पड़े, चाहे आप ये ना देखें मैं इतना पढ़ा लिखा हूँ, मेरे पास जॉब नहीं है, फारग रहने से बेहतर है कि जो भी काम मिले उसको कर लेना चाहिए। फिर खुदा के फजल से आपके लिए खुदा नई राहों को खोल देगा, क्योंकि मेहनती के हाथ उसे दौलतमंद बनाते हैं। तो नाज़रीन, अब हमें इजाज़त दीजिएगा, फिर मिलेंगे नए प्रोग्राम में। खुदावंद आपके साथ हो। यकीनन आज के प्रोग्राम से आपने बरकत पाई है। जब आप बरकत पाते हैं तो फीडबैक ज़रूर दिया करें। और खुदावंद आपके साथ हो, बरकत दे। पाकिस्तान जिंदाबाद। हालेलुया।